नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है सक्सेस थ्रिविंग चैनल में। और दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है कि ग्रुप सी यानी कि पोस्ट कोड 2 और स्टेनोग्राफर यानी कि पोस्ट कोड 1 का एडमिट कार्ड रिलीज हो गया है टाइपिंग के लिए। और इसमें जो एग्ज़ाम डेट पड़ी है 27, 28, 29 को पड़ी है, जिसमें 27 तारीख को स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम है और 28, 29 को जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस का एग्ज़ाम है। तो दोस्तों, अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी लिंक जारी नहीं की गई, पर पुराने वाले लिंक के द्वारा ये एडमिट कार्ड डाउनलोड किया जा रहा है और ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे रहा हूँ। आप वहाँ से डायरेक्ट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ग्रुप सी वाले और स्टेनोग्राफर दोनों की लिंक मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर ये लिंक नहीं जारी किया गया, कल तक हो सकता है इसको जारी कर दिया जाएगा। और आप लोग अभी फ़िलहाल मैं जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं स्टेनोग्राफर और ग्रुप सी दोनों पोस्ट के लिए। तो दोस्तों, ये थी न्यूज़, और ये न्यूज़ आपको अच्छी लगी हो, ये खबर अच्छी लगी हो, इस वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बने रहें सक्सेस थ्रिविंग चैनल के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।